प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। दोस्तों, मोहम्मद अनस रज़ा अज़हरी आप लोगों की खिदमत में आज फिर हाजिर एक बेहतरीन वीडियो के साथ। आज हम आपकी खिदमत में एक ज़बरदस्त नुस्खा जो है खांसी के ताल्लुक़ से लेकर के आए हैं। जिनके गले में ख़राशें हैं, सूखी खांसी या फिर यूँ कह लीजिए जब खांसी आती है तो बलगम के साथ में आती है। इंसान इतना खांसने लगा कि खांसते खांसते उसके हलक में ख़राशें पैदा हो गई। दिक्कत होती है, हलक जो है बहुत ज़्यादा खुश्क रहने लगा। बार बार पानी पीना, फिर भी प्यास नहीं बुझती। ये बीमारियां हैं, इंसान को, खांसी वाले को ये हो जाती हैं। और इंसान ये खांसते खांसते ये सोचने लगता, यार मुझे खांसी ना हो और बुखार आ जाए। खांसी से अच्छा तो बुखार है, कम से कम उसमें पड़ा तो रहूँगा एक जगह। मगर इस खांसी ने तो खुड़ आए है। खुद तो है ही परेशान खांसते खांसते, पास में बैठने वाला भी परेशान है, बच्चे परेशान हैं, तो फिर दूसरे को भी ना इससे थोड़ा खिंसी आने लगती है। तो खांसी एक बड़ी बुरी बीमारी हो गई और ये बहुत तेज़ी से फैलने लगी। और खांसी जब लंबे समय तक रुक जाए तो फिर ये दमे की बीमारी बन जाती है, यानी फिर सांस प्रॉब्लम हो जाती है। तो इसलिए जिनको खांसी है वो इसका इलाज कर लें। अगर आप इलाज करते करते थक चुके हैं तो हम ऐसा नुस्खा आपकी खिदमत में पेश करने वाले हैं, जो कि नुस्खा खुद बना कर के तैयार कर सकते हैं। 100 के 100% आपको फ़ायदा हासिल होगा इंशाअल्लाह। प्यारे दोस्तों, अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो को दूसरों तक शेयर भी करें ताकि दूसरे लोग भी आपकी वजह से फ़ायदा हासिल कर सकें। मेरे प्यारे दोस्तों, आपको मालूम है कि हमारे यहाँ दवाइयाँ बनाई जाती हैं, देसी दवाइयाँ होती हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और जो है फिर वो पूरे भारत में कोरियर के ज़रिए पहुंचाई भी जाती हैं। जो फ़ोन करके मंगवाता है, जिस मरज़ की मंगवाता है, उस मरज़ की दवा, वो टाइमिंग की हो, क़ुव्वत बाकी हो, वीर्य गाढ़ा करने की हो, या हाथ का जिन्होंने ज़्यादा इस्तेमाल किया है उनको सही करने के लिए हो, या फिर खांसी की या पेट की या बवासीर, सूखी बादी बवासीर या खूनी बवासीर, इन तमाम मर्ज़ों की दवा हमारे यहाँ से अल्हम्दुलिल्लाह पूरे भारत में जाती है और पूरे भारत में कोरियर के ज़रिए पहुँचाई जाती है अल्हम्दुलिल्लाह। अगर आपको चाहिए हो तो ये हमारा नंबर है, नंबर पर कांटेक्ट करके दवा मंगवा सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, नुस्खा नोट करें, लिख लीजिएगा अगर आपको लिखने की ज़रूरत हो तो, वरना ऐसी तो वीडियो में तो ये है, जब चाहें सुन सकते हैं। आपको लेना है काकड़ सिंगी, एक चीज़ काकड़ सिंगी, दूसरी चीज़ पीपल मूल, तीसरी चीज़ सौंठ, और इसमें आपको लेना है अजवाइन। अजवाइन भी डाल लें। काकड़ सिंगी, पीपल मूल, सौंठ, अजवाइन। काकड़ सिंगी, पीपल मूल, सौंठ, अजवाइन, बस ये 4 आइटम है। बिल्कुल नया नुस्खा है। इन चारों को यानी बराबर बराबर लेनी है। 50-50 ग्राम ले लें, 20-20 ग्राम ले लें, 30-30 ग्राम ले लें। अलग अलग कूटना है, पीसना है। अलग अलग कूटने के बाद में आपको करना क्या है, सबको एक जगह मिक्स कर लें। एक जगह मिक्स करने के बाद में अब जब आपको इस्तेमाल करने का तरीका ये है, थोड़ा सा चुटकी भर लेना है। और लेने के बाद मेरे प्यारे दोस्तों, शहद लेना है, असली वाला शहद में हाथ पर रख कर उसको जो है घोल लेना है, घुमा लेना है, अच्छे से फेंट लेना, मिला लेना है, फिर उसको चाटना है। इस तरीके से चाटते जाएं। इंशाल्लाह 2-3 दिन चाटें, पुरानी से पुरानी खांसी जड़ से ख़त्म, पुरानी से पुराना नज़ला भी ख़त्म, हलक की ख़राशें ख़त्म। फिर देखिए, बलगम अगर थूक के साथ आ रहा हो, बलगम भी आना बंद हो जाएगा। ज़बरदस्त नुस्खा है। फ्री का नुस्खा तो ज़्यादा महंगा नहीं है, फ्री का ही समझ लीजिए। आप जाएंगे पंसारी के यहाँ तो ज़्यादा महंगा नहीं मिलेगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि हमारा नुस्खा आपके समझ में आ गया होगा। और अगर आपको दवा हमसे मंगवानी हो या ये नुस्खा मंगवाना हो तो हमारे नंबर पर कॉन्टैक्ट करें, हमसे मंगवाएं। इंशाल्लाह पूरी ज़िम्मेदारी, पूरी हिफाजत के साथ में दवा जो है पहुँच जाएगी। अल्लाह की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला आपको हर बीमारी से महफूज़ व मामून फरमाए। अगली वीडियो में आपसे मुलाकात करेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू।